मैं डॉक्टर सुशील कुमार मेरे दोस्त। गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग मेरे दोस्त। तो आज फिर आपके साथ नए नुस्खे के साथ आए हैं। अभी देखिए यूको पार्क के पास हूँ मैं, और अपना इसी तरह से जो है 1 घंटा योगा चलता है, 1 घंटा मॉर्निंग वॉक चलता है मेरे दोस्त। तो आज बात करेंगे कि बहुत सारे लोग जो है कुंडली के बारे में जो है चर्चा करते हैं कि कुंडली कैसा है। ज्योतिष का नाम लीजिएगा तुरंत आदमी दौड़ने लगता है मेरे दोस्त। तो आज आपका शरीर का कुंडली के बारे में चर्चा कर रहे हैं। सबसे मेन कुंडली आपका है वात, पित्त और कफ। ये 3 गो कुंडलियाँ अगर आपको सही रहेगा तो फिर ज़िंदगी में कोई बीमारी नहीं आने वाला है मेरे दोस्त। तो मैं वात, पित्त, कफ के बारे में थोड़ा संक्षेप में आपको बता दें। वात मतलब वायु, पित्त मतलब अग्नि और कफ मतलब जल। तो ये 3 चीज़ जो है 60% करीब बॉडी मेरा जल से ही है। तो बीमारी में इसको बता दें कैसे समझेंगे आप। अगर दर्द हो रहा है तो ये वात रोग है, और जलन हो रहा है तो पित्त रोग है, और सूजन हो रहा है तो ये कफ रोग है। तो आप समझ सकते हैं कफ अगर सूजन हो रहा है तो आप जितने भी चिकनाई चीज़ और श्लेष्मा जो ठंडी चीज़ ये नहीं लेना है मेरे दोस्त। और योगा करना है। जैसा बीमारी, जितना पुराना बीमारी उतना ताकत से योग करना है। अनुलोम विलोम 2-2 घंटा जब मौका मिले करना है मेरे दोस्त। और सूक्ष्म व्यायाम बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यूरिक एसिड आर फैक्टर जो है गाउट में, अर्थराइटिस में बढ़ा रहता है। तो इसको करना है। और खान पान को नियमित समय प्रबंधक को स्टैंड करना है, एक टाइम पर खाना है। कितना मज़ा आ रहा है देखिए। हम लोग जो है और अपने आप को मस्त रखिए, स्वस्थ रखिए, व्यस्त रखिए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करें। धन्यवाद।